स्टैंड जो मोदी जी ने बोला है उसी हिसाब से जो लोग पालन कर रहे हैं उससे हम लोग घास खिलाएंगे। सब देखिए पालन कर रहे हैं, बहुत ही तरीके से चल रहे हैं। रोड पे नहीं क्या कह रहे आंटी भाई मैं डाल दो। लो आयो सब दूरी बना के रहो, मोदी जी की बात समझो, सब दूरी बना के रहो। ले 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 गाय पन्नी खा रही है, इससे खाने ही नहीं मिल रहा, फेंकते थे तो खा लेता था। आसरा सोसाइटी आज आया है भूखे जानवर जो पन्नी खा रहे थे उनको खिलवाने। इधर आदिल और जी हमारे मोहम्मद आदिल हैं। तो हर मुसलमान को आप गलत ना समझें। राहुल भाई आते हैं आसारी से रोज़ डेली। जो किसी सरकार और संस्था की तरफ से सिर्फ हम लोग का आसरा NGO करता है, जो सदस्य इसमें जुड़े हुए हैं वो लोग। लड़ाई सब बंद कर दी। देश की लड़ाई में सबका सहयोग है। भैया यहीं पर ही डाल लो, बहुत सारी गैया आ रही है।